डबल साउंड में क्या होता है, एक क्वेश्चन वर्ड को दो बार दोहराना। तुम कहाँ गए थे, तुम कहाँ कहाँ गए थे, तुरंत अंतर है कि नहीं है? इसको कहते हैं डबल साउंड। क्वेश्चन टैग का मतलब क्वेश्चन वर्ड का दोबारा ध्वनि। क्या होता है, जैसे मान लो कहा जाए तुमने क्या किया, सिंगल है ना, सिंगल है। और जब डबल बनाएंगे तो क्या होगा, तुमने क्या क्या, ऐसा ऐसा आता है ना, तुमने क्या क्या। बहुत ज्यादा टफ नहीं है, जैसे बनाते हैं वैसे ही बनाएंगे, एक छोटा सा चेंज करना होता है। इस प्रकार के बहुत सारे सेंटेंस आते हैं, तुमने क्या क्या किया, तुमने क्या क्या खाया। भोजपुरी में क्या कहते हैं कि मेला में क्या क्या खरीद हुआ, क्या जाता है, सेम वही है कि तुमने क्या क्या किया। इसको बनाते कैसे, तो जितने भी क्वेश्चन वर्ड हैं, क्वेश्चन वर्ड को क्या कहते हैं, WH टाइप वर्ड कहते हैं ना। जितने ऐसे शब्द हैं उनके बाद बस क्या जोड़ देते हैं, क्या जोड़ देते हैं, बस हो जाएगा। सेम नियम वही लगाओ जैसे आप बनाते हो सेंटेंसों को, बनाते हो ना, जैसे हम बनाते हैं। कैसे बनाते हैं ऐसे सेंटेंसों को जिसमें बीच में प्रश्नवाचक शब्द आ जाए, क्वेश्चन वर्ड बनाते हैं, क्वेश्चन वर्ड बनाते हैं ना। क्वेश्चन वर्ड के बाद हम रखते हैं हेल्पिंग वर्ड, उसके बाद रख देते हैं सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब, और मेन वर्ब के बाद रखते हैं ऑब्जेक्ट, फिर रख दिया। ये तो सेम नियम होता है। इसी को जब डबल साउंड में बदलेंगे तो क्या कर देंगे, क्वेश्चन वर्ड के बाद क्या रख देंगे हम, आल। बाकी सेम नियम, हेल्पिंग वर्ब, सब्जेक्ट, मेन वर्ब और ऑब्जेक्ट प्लस क्वेश्चन वर्ब। यही नियम होता है ये वाला। इसी को थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म किया गया, थोड़ा सा परिवर्तित किया गया। केवल क्वेश्चन वर्ड के बाद क्या रख दिया गया है, बाकी सेम नियम जैसे बनाया जाता है वैसे बना दो, बन जाएगा है ना। इसको उतार लो, फिर कई सारे एग्जाम्पल बता रहे। सेंटेंस की तुमने क्या क्या किया, अब टेंस तो पहचान सकते हो ना। कह रहा है कि तुमने क्या क्या किया, बन जाएगा। क्वेश्चन वर्ड क्या है, क्या लगा दिया हमने, वाट के बाद क्या लगा देंगे, आल। अब यहाँ किसमें चला जा रहा है, किस टेंस में, इंडेफिनिट में जा रहा है ना। तो यहाँ रख दिया हमने सहायक क्रिया के रूप में, यानी हेल्पिंग वर्ब क्या रख दिया, डिड। व्हाट ऑल डिड, सब्जेक्ट, और करना का डू। व्हाट ऑल डिड यू डू, तुमने क्या क्या किया। घर मेहमान आ जाएंगे तो हिंदी में कैसे पूछोगे कि आप क्या क्या खाएंगे, आप क्या क्या खाएंगे। देखो इसको भी दो तरीके से बनाते हैं, आप क्या क्या खाएंगे। एक तो विल से बना देंगे, वुड से भी बनाते हैं। जब पूछा जाता है कि आप क्या क्या लेना चाहेंगे, खाएंगे, बनाएंगे ना, दोनों से बना देंगे। उसको भी बना दे रहे हैं, ऐसे ही बना दे रहे हैं। तो पहले ऐसे बनाओ कि आप क्या क्या, फिर वही वाट रख देंगे, उसके बाद फिर हेल्पिंग वर्ब रख देंगे, विल रख देंगे, वाट ऑल विल, और सब्जेक्ट आप है तो आपकी अंग्रेजी यू, और खाना का ईट। लेकिन यही आ जाएगी आप क्या क्या लेना चाहेंगे, आप क्या क्या। अब किसका प्रयोग कर देंगे हम, वुड का, हो जाएगा व्हाट ऑल वुड, हो जाएगा व्हाट ऑल वुड यू लाइक टू। वुड के बाद लाइक टू लगाते हैं ना, लेकिन जब क्वेश्चन वर्ड वाला होता है, बीच में कहीं प्रश्नवाचक शब्द आ जाए तो क्या करते हैं, पहले हम लगाते हैं क्वेश्चन वर्ड, यहाँ रख देते हैं वुड, है ना, फिर सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट के बाद रख देते हैं लाइक टू, रखा जाता है ना। ठीक वही नियम यहाँ लगा देंगे। देखो क्वेश्चन वर्ड आल लगा दिया गया, उसके बाद वुड, और वुड के बाद रख दिया सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद वुड के बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद रख दिया लाइक टू इट, इट वर्ब है, हो जाएगा ना। इसके बाद लाइक टू के बाद हम रख देते हैं वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और फिर आ जाता है अदर वर्ड। इसी नियम पर सेम बनाया जाता है। बस क्या किया जाता है कि डबल साउंड के लिए किसी भी क्वेश्चन वर्ड के बाद आल लगा दिया जाता है ना। उतार लो, दो एग्जाम्पल बताएंगे कौन कौन क्या यूज होगा। कहाँ जाओगे, तुम
कहाँ कहाँ जाओगे। अब यहाँ देखो किस क्वेश्चन वर्ड को डबल किया गया है, तो कहाँ कहाँ। अंग्रेजी क्या होती है, लेकिन वेयर के बाद क्या जोड़ देंगे, आल। बस यही नियम देखो यहाँ से, इसी नियम पर बनाना है इसको। वेयर के बाद रख देना है आल, मैंने क्वेश्चन वर्ड के बाद आल जाओगे तो विल लग जाएगा। वेयर आल विल, सब्जेक्ट यू और जाना का गो। वेयर आल विल यू गो, तुम कहाँ कहाँ जाओगे, हो जाएगा।